तीन ऐसे पक्षी जिनकी आवाज सुन के आपकी फट के हाथ में जाएगी, मजाक से हट के, और लास्ट वाले को तो गलती से भी मिस मत करना। नंबर 3, यह है लाफिंग कुकाबूरा। इसकी आवाज रात में चुड़ैल जैसी लगती है। नंबर 2, लून। अगर इसकी आवाज रात में कोई जंगल में सुन ले तो क्या होगा। एंड लास्ट वाले क्वेश्चन से पहले, अगर आप इंडिया से हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो, नहीं तो पाकिस्तान वाले जीत जाएंगे। नंबर 1, सोहेल बर्ड। ये जब भी अपना मुंह खोलता है तो लगता है वर्ल्ड वॉर 3 शुरू हो गया। आपको क्या लगता है। वैसे अभी आप ये वीडियो किस कंट्री से देख रहे हो कमेंट में बताना।